दोस्तों, दिवाली हो या फिर शादी, हमारे घरों को सजाने के लिए एलईडी फ्रिज लाइट का उपयोग किया जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि आखिर इन्हें बनाया कैसे जाता है? अगर नहीं पता तो चलिए आज हम आपको इसे बनाने की प्रोसेस के बारे में विस्तार से बताते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले छोटी छोटी एलईडी लाइट्स को राउंडिंग मशीन में डाल दिया जाता है। फिर इसके बाद एलईडी लाइट्स के सॉकेट को पॉजिटिव से निगेटिव की ओर मोड़ा जाता है। फिर इसके बाद एलईडी में वायर लगाकर सोल्डरिंग कर दी जाती है और फिर एलईडी में लगे वायर को टेपिंग के लिए भेज दिया जाता है। फिर इसके बाद एलईडी फ्रिज लाइट को बंडल में बनाकर मार्केट में बेच दिया जाता है। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताना।